आज हम करने वाले हैं कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। अगर आप 300 से 400 के बीच का कीबोर्ड खरीदना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। एक जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड है, ये USB मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। इसका मॉडल नंबर ये दिया गया है, जैसे कि इसमें दिया गया है कि विथ की। तो देखते हैं इसमें रुपए की दी गई है क्या नहीं। इसकी जो पैकिंग दी गई है वो ज़्यादा कुछ खास नहीं दी गई है। हमें इसी प्रकार की पैकिंग में प्राप्त हुआ था ये कीबोर्ड, जो चारों तरफ से काफ़ी फटा हुआ ही था। आप देख सकते हैं कि इसमें रुपए की भी दी गई है। और जैसा कि इसके बॉक्स पे लिखा है कि इसमें नंबर ऑफ कीज़ की जो संख्या है 114 दी गई है। और टोटल मल्टीमीडियाज़ की आप देख सकते हैं, मल्टीमीडियाज़ की है ये टोटल 12 कीज़ दी गई है, जैसा कि इसके बॉक्स में मेंशन किया गया था। और ये जो कीबोर्ड की जो बटनें बनाई गई है ये UV कोटेड बटनें हैं। और तो और अगर आपका बजट 300 से 400 के बीच में है, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो इसे आप परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये अमेजन बेस्ट सेलर भी प्रोडक्ट है। इसकी जो टाइपिंग है स्पीड के मामले में आप इस पे बड़े आसानी से टाइपिंग भी कर सकते हैं। पर गेमिंग की बात की जाए तो आपको इसमें गेमिंग करने में कोई भी मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि हो सकता है आप गुस्से में रहे और इस कीबोर्ड पे जोर जोर से हाथ मार दिए तो कीबोर्ड टूट भी सकता है, क्योंकि इसकी जो बॉडी बनी है उतनी मजबूत नहीं बनी है, उतनी ज़्यादा मजबूत नहीं बनी है। आप देख सकते हैं काफ़ी मीडियम साइज है, जैसा कि यहाँ बॉक्स में दिया गया है। 408 गुना 129 इसकी विड्थ जो है 408 है। और इसका जो हाइट दी गई है 21 mm दी गई है। और इसका जो वज़न है काफ़ी लाइट वेट है, 366 ग्राम बॉक्स में दिया गया है। और आप इसका USB केबल भी देख सकते हैं, जो 1.2 मीटर दिया गया है। देखते केबल में बॉक्स में कहा गया कि 102 मीटर है, तो इसे देख लेते हैं कि सही में ये कितना लंबा दिया गया है। काफ़ी लंबा है USB केबल भी, आप देख सकते हैं। इसमें आपको जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसमें आपको 3 लाइट मिल जाती है। जैसे ही आप नम लॉक दबाते हो तो नम लॉक वाला लाइट ऑन हो जाता है, कैप्स लॉक दबा दे तो कैप्स लॉक वाला, और स्क्रॉल डाउन की बटनें दबाते हैं तो स्क्रॉल लॉक वाला ये लॉक हो जाता है। अगर स्क्रॉल आप तो ये लाइट ऑन हो जाता है। आप इससे मल्टीमीडिया को बड़े ही आसानी से मल्टीमीडिया की से कंट्रोल कर सकते हैं। और तो और इसके की स्ट्रोक की जो बात की जाए तो ये 8 मिलियन बार है, जैसा कि इसके बॉक्स में मेंशन किया गया है कि इसमें आप टाइपिंग जो है आप इसे जब इंटर दबाते जाएंगे तो ये 8 मिलियन तक सह सकती है बटनें, उसके बाद इसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती। इसका डिज़ाइन तो छोटे के हिसाब से काफ़ी अच्छा दिया गया है। ये जो कीबोर्ड है हमें डैमेज ही प्राप्त हुआ था, जिसे हमने रिप्लेस और रिटर्न कर दिया, पर ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसे आप परचेस कर सकते हैं, क्योंकि जिस दाम में मिल रहा है उसकी बात की जाए तो, नहीं तो बाकी इससे ज़्यादा प्राइस वाले कीबोर्ड तो इससे काफ़ी अच्छे हैं, पर इधर जो इस दाम में मिल रहा है तो इसके जो प्राइस की बात की जाए तो ये हमें 301 रुपये में प्राप्त हुआ है। अगर आप अमेजन प्राइम मेंबर है तो ये आपको प्राइस 300 या प्राइस फ्लक्चुएट होते रहे, यानी कम ज़्यादा होते रहते, प्राइस कम ज़्यादा होते रहते। हमारे टाइम में जब हमने इसके परचेज़ किया था तो ये 301 रुपये में प्राप्त हुआ था। इसमें हमें डिलीवरी चार्जेस नहीं लगे थे, क्योंकि हम अमेजन प्राइम मेंबर थे इसलिए। अगर आप अमेजन प्राइम मेंबर नहीं है तो आपको एक्स्ट्रा 40 रुपये डिलीवरी चार्जेस भी लगेंगे। और इसका वर्तमान समय में क्या प्राइस है तो आप इसमें चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने नीचे लिंक दे रखा है। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितना थीन है। पीछे का साइज देख लीजिए, ये इसके स्टैंड दिए गए हैं कि आप इसे इस तरह से रख करके टाइपिंग कर सके। हाँ, अगर आप गुस्से वाले हैं तो इसे ज़्यादा अगर आप ज़ोर ज़ोर से टाइपिंग करते हैं तो ये कीबोर्ड टूट भी सकता है, क्योंकि इसकी जो बॉडी है मजबूत तो है ही नहीं है। इसीलिए आप इसे स्लोली यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर है तो ये काफ़ी अच्छा है।
ये जो मिल रहा है हमें प्राइस में 399 के अंडर में, जैसा कि बॉक्स में इसका प्राइस दिया गया 399 रुपये, तो ये हमें अंदर ही मिल जाता है ऑनलाइन। अगर आप इसका मार्केट में बाय करना चाहते हैं तो मार्केट में आप रेट चेक कर सकते हैं। तो हम बस यही कहना चाहेंगे कि आपको ये वीडियो अब कैसी लगी, तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।